हेलो फ्रेंड्स, हमारे चैनल में आपका स्वागत है। जय श्री राधे राधे। दोस्तों, आप या आपके किसी भी मिलने वाले व्यक्ति को अगर बदलते हुए मौसम में नज़ला, जुकाम, खांसी, छींके आना इस तरह की समस्या बनी रहती है, दवाई खाने के बाद भी अगर आपको आराम नहीं मिलता, तो आप एक उपाय करें। छोटा सा उपाय है। आपको इसमें सौंठ, मिर्च, पीपल लेनी है और लौंग लेनी है। सौंठ लेनी है आपको 20 ग्राम, काली मिर्च लेनी है आपको 10 ग्राम, बड़ी पीपल लेनी है आपको 15 ग्राम और लौंग लेनी है आपको 5 ग्राम। इसको आप कूट पीस कर छान कर रख लें और जब इसकी चाय बनाकर, काढ़ा बनाकर आप पिएं तो 5 पत्ते इसमें तुलसी के डालकर खूब उबालें इसे आप, और चौथाई चम्मच इसका आपको चाय में डालना है और लगातार उबालकर इसकी चाय बनाएं। आप सुबह शाम दोनों समय प्रयोग करें और चावल और अचार आपकी दही बंद रहेगी। आप इसका सेवन 1 हफ्ता कीजिए। आपका वह बदलते हुए मौसम के अनुसार जो भी नज़ला, खांसी वगैरह बना हुआ है वो बिल्कुल 1 हफ्ते में ही आप बिल्कुल स्वस्थ हो जाएंगे। दोस्तों, अगर हमारी वीडियो आपको पसंद आई हो तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर कीजिए। धन्यवाद।